अफ्रीका के इथियोपिया में एक ऐसा ज्वालामुखी जो पूरे 12,000 साल से शांत पड़ा था, अचानक इतनी जोरदार तरीके से फटा कि उसका धुआं और राख सीधे भारत तक पहुंच गई। सोचकर ही हैरानी होती है, इथियोपिया से लगभग 4,500 किलोमीटर की दूरी तय करके यह राख भारत के आसमान तक पहुंच गई, जिसके कारण कई फ्लाइट्स को तुरंत रोकना पड़ा। यमन, ओमान जैसे देशों के ऊपर सल्फर डाइऑक्साइड और राख के काले बादल छा गए। हालात इतने बिगड़ गए कि रेड सी तक काला धुआं फैल गया और लोग डर के साए में जी रहे हैं। वैज्ञानिकों का कहना है कि यह तो सिर्फ शुरुआत हो सकती है, आगे इससे भी बड़ा धमाका होने की संभावना है। आखिर 12,000 साल से शांत बैठा, अचानक इतना भयावह रूप क्यों ले बैठा? और अगर अगला विस्फोट होता है तो क्या भारत के लिए बड़ा खतरा पैदा हो सकता है?